ये एग्जाम में आने वाला ऐसा क्वेश्चन है जिसका कॉन्सेप्ट तो हर बच्चे को पता है, पर वो इसकी लैंग्वेज ही नहीं समझ पाता। कि भाई एक फाइनेंशियर है, वो ये दावा करता है कि मैं अपना पैसा सिंपल इंटरेस्ट पे उधार देता हूं, पर वो क्या करता है, हर 6 महीने में ही ब्याज ऐड करके नया प्रिंसिपल बना रहा है, यानी कि हर 6 महीने में ही वो सक्सेसिव लगा रहा है। अगर ब्याज की दर 20% वार्षिक है तो ब्याज की इफेक्टिव दर क्या है? आप मुझे बताइए, एक साल में 6 महीने के 2 क्रम होते हैं, 2 साइकिल होती है। अगर ब्याज एक साल में 20% है तो 6 महीने में कितना ब्याज होगा? 10%। यानी कि हर 6 महीने में मिलने वाले 10% ब्याज को ऐड करके नया प्रिंसिपल बना देगा। यानी कि ऐसा ही नहीं, सीआई हो गया। तो ब्याज की जो इफेक्टिव दर होगी 10 और 10 का सक्सेसिव, 10 + 10 + 10 गुणा 10/100, यानी कि ये आ जाएगा 21%। तो ब्याज की जो एक साल में आपको दर देनी पड़ेगी वो 21% देनी पड़ेगी मेरे भाई। एक आप मुझे करके दिखाएंगे।